अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एक नई वीडियो के साथ। तो आप देख सकते हैं हमारे जो रैबिट हैं माशाल्लाह, इन्होंने 2 बच्चे थे इनके निकले हुए माशाल्लाह, बहुत यानी बड़े हो चुके हैं। और उसके साथ साथ ये फीमेल है रेड वाइट में, ये भी इंशाल्लाह कुछ दिनों के बाद ये क्रॉस होगी, क्योंकि अभी ये इसकी बॉडी और एज जो है ना मेरे ख्याल में 3 माह की हो चुकी है। तो बाकी माशाल्लाह सारे परिंदे भी वो अभी आप दोस्तों के साथ शेयर करते हैं कि किस तरीके से वो गर्मी से बचाव के लिए हमने जो तदाबीर उनके लिए की हुई हैं, तो वो सब आप दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। माशाल्लाह सारे परिंदे हमारे एक्टिव हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो मुर्गी के बच्चे निकले हुए थे, तो इनमें बहुत सारा मसला आया हुआ था ठंडी की वजह से, क्योंकि ये जो बारिश का पानी अंदर गया हुआ था, तो इनकी वजह से इनमें बहुत सारी जो ना सुस्ती है और कुछ चूज़े जो हमारे एक्सपायर हो गए थे। तो मुर्गी भी आप लोगों के सामने है, असील की मुर्गी है, इसके साथ ये एक ही चिक्स है असील का, बाकी जो है ना सारे मशीन के चूज़े निकले हुए हैं, बाजारी हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो करबलाई का एक जोड़ा है माशाल्लाह, दोबारा से ये ट्राई कर रहे हैं, इंशाल्लाह बहुत जल्द इसके अंडे आने वाले हैं। और यहाँ पर खाल हमारा जो कबूतर है जोड़ा, तो इसने भी तैयारी में है, इंशाल्लाह इसके भी अंडे आने वाले इसी हफ्ते के अंदर अंदर। तो माशाल्लाह यहाँ पर देखें जर्द खाल हमारा, इसके 2 बच्चे हैं, इसका मेल गायब हो गया था। तो यहाँ पर हमारा शराजी का एक जोड़ा है, इसने खाल का एक चिक्स निकाला हुआ है, दूसरा अंडा खाल का पड़ा हुआ है। तो खाल उधर से दोबारा से अंडे देने वाला है, इसलिए हमने खाल के अंडे उठाकर यहाँ पर रखे थे। तो ये वाला हमारा नया जोड़ा है, इंशाल्लाह इसके चिक्स भी आने वाले हैं, इंशाल्लाह अंडे इसके आने वाले हैं। तो इसकी कौन सी क्वालिटी है इसका तो मुझे पता नहीं है। और ये हमारा देसी वाला कबूतर है हमारा, तो इसके नीचे भी इंशाल्लाह इस टाइम हम अंडे रखेंगे दूसरे कबूतरों के। और माशाल्लाह यहाँ पर देख सकते हैं बाहर वाले केज के और अंदर वाले केज के माशाल्लाह सारे चिक्स जो है ना वो बाहर निकले हुए हैं, बतखों के, इसके बच्चे कबूतरों के। और यहाँ पर देखें हौजी ज़्यादा भर चुकी है आज, तो पानी देखें किस तरीके से आसपास जा रहा है। तो अभी जो है ना इसको बंद कर दिया गया है, तो इसी में सारा दिन बतखें हमारी नहाएंगी। तो वीडियो को भी यहीं पर ही हम एंड करते हैं, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें, ताकि इस तरीके से कोई भी दोस्त अपने घरों में इस तरीके से फार्मिंग स्टार्ट कर सके। ओके, अल्लाह हाफिज़।